Once again, welcome to all ABS English Zone. आज आपके सामने एक डिफरेंट वर्ड में लेके आया हूं एज एग्जांपल। अरे वेयर आर यू गोइंग? जब इस तरीके का मूवमेंट आपकी बॉडी के अंदर कभी एक्शन इस टाइप का अगर होता है तो उसको इंग्लिश में हिकअप कहा जाता है, हिचकी कहा जाती है। और ये तभी होता है जब आप कुछ खाते हैं पीते हैं या कुछ भी एक्शन अगर आपके साथ होता है, अगर इस तरीके मूवमेंट होता है जस्ट लाइक, so it is called hiccup. Thanks for watching ABS English Zone.